शायद आपने सुना हो कि छींक रोकना आपकी मौत का कारण हो सकता है। क्या यह सच है? छींक में बहुत तेजी होती है और उन्हें रोकने से यह ऊर्जा आपके शरीर में रहती है। इससे छोटी समस्याएं हो सकती हैं, जैसे कि कान की पर्दे का फटना या खून की नस का फटना। और दावे हैं कि इससे हड्डियों का बराबर फट सकता है और मस्तिष्क का एन्यूरिज्म हो सकता है। लेकिन ये दावे सत्यापित नहीं हैं। इसका मतलब है कि छींक रोकने से आपकी मौत होने की संभावना कम है।